गाइज ये वाला कंप्यूटर में एसएसडी लगाना है, लेकिन इसमें पहले से 240 जीबी का एसएसडी लगा हुआ है। अरे कहना क्या चाहते हो? अरे चाचा, एक और एसएसडी ऐड करना है, डेटा ज़्यादा हो गया और स्पेस कम हो गया है। इसमें लगा देते हैं क्रूसेल का 240 जीबी वाला एसएसडी। जब तक एसएसडी लगाते हैं तब तक कॉन्फ़िगरेशन सुन लो। राइजन 3 2200G, 16 GB रैम, 240 जीबी का एसएसडी और नया एसएसडी लगाए तो नया विंडो भी इंस्टॉल कर देते हैं। पुराना विंडो का सारा कचरा साफ हो जाएगा। वीडियो अच्छा लगा तो सपोर्ट करो यार। बाय बाय, टाटा।